तो गाइज़ मैं आपको एक चीज़ पहले दिखाना चाह रहा हूँ वीडियो शुरू करने से पहले। गाइज़ ये GoTo पर आप देख सकते हैं बिल्कुल सोल्ड आउट हुआ हुआ है, और प्राइस आप देख सकते हैं जो मैंने वीडियो में बताऊँगा वही है। और उसके अलावा ये भी GoTo खुल दिया। अच्छा, ऑडियोनिक का ये जो हेडफोन है 2000 का मिल रहा है, और ये मेरा नहीं ख्याल ये, हाँ, ये आउट ऑफ स्टॉक हो चुका है। यहाँ पे देख सकते हैं आउट ऑफ स्टॉक आइटम, ये सेलर ने किसी को जवाब दिया है। मैंने Daraz.pk पे बहुत सर्च करा, नहीं मिला। और यूटोपिया जिससे मैंने मंगाया था, वेबसाइट खोलने पर ये चीज़ आ रही है, यानी कि वेबसाइट मर चुकी है आई थिंक। ये आप यहाँ पर देख सकते हैं। और उसके अलावा मुझे आसपास अगर ऑनलाइन मैंने बताया था, तो ऑनलाइन सर्च करने पे ये एक वेबसाइट मिली है, ये SZ ट्रेडर्स। ये 500 का दे रहे हैं, मगर ये मैं आपको इसकी मैं क्या गारंटी दूँ, क्योंकि मैंने आज तक ऐसी वेबसाइट से मंगाया नहीं, दराज के अलावा या GoTo के अलावा ऐसी किसी वेबसाइट से मंगाया नहीं। ये यहाँ पर मिल रहा है, और ऑडियोनिक का वही 500 में। और उसके अलावा ये यहाँ पर 600 का मिल रहा है। ये दूसरी वेबसाइट है, ये तो इससे आप मंगा सकते हैं, तो फेमस है, अच्छी है। लेकिन बात ये जहाँ से मैंने मंगाया था वो तो लिंक नहीं है। तो ये मैं आपको बताना चाह रहा था वीडियो से पहले। उसके अलावा मैं ये बता रहा हूँ कि पैसों की जहाँ तक बात है, वीडियो में आपको वीडियो मैंने पहले बनाई थी, ये 1 साल पहले, पिछली साल बनाई थी। तो एडिट में बहुत देर कर रहा हूँ ना, तो प्राइस बिल्कुल सही नहीं है। तो गाइस चलें वीडियो की तरफ चलते हैं। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बराबर में बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। पहले आप देख लें, बेल आइकन को आप क्लिक करके ऑल पे कर लें। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप ठीक होंगे, मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो दोस्तों, आज मैं आपके लिए अनबॉक्सिंग के लिए लाया हूँ एक हेडफोन जो बहुत ही सस्ता है। ये मैंने यूटोपिया से बाय करा। यूटोपिया.pk बहुत अच्छी वेबसाइट है, बिल्कुल Daraz.pk की तरह। और ये मैंने बहुत सस्ती कीमत में मैंने बाय करा है। ये मैं आपको दिखाता चलूँ। ये मैंने बाय करा है 600 रुपये में। इसकी कीमत आगे पीछे होती रहती है, मगर ये मैंने बाय करा है 600 रुपये में बिल्कुल। ये आप लोग देख सकते हैं, सब इस पर डिटेल लिखी है यहाँ पे मेरी। और Utopia.pk से बाय करा है मैंने बिल्कुल। आप लोग इस जो है Daraz.pk पे भी आपको मिल जाएगा, मगर ये उस पर 700 रुपये का, और उस पर आपको डिलीवरी भी देनी पड़ती है। 700-800 रुपये का है, उस पर भी कम ज़्यादा है। मगर ये मैं आपको बता दूँ, 1000 रुपये की इसकी असल कीमत है। जो ये हर जगह दुकानों पे भी 1000 का मिलेगा, अगर सही प्राइस में जो GoTo पे भी ये 1000 का मिलेगा। तो ये देखिए, मैंने इसको सिर्फ ये खोला हुआ है, इसका पैकेट। तो आप इसको खोल ले, इसको मैं हटा देता हूँ। अब आप लोग ये देख सकते हैं, ये आपका हेडफोन आ गया। ये ऑडियोनिक, इसका मैं आपको मॉडल बता देता हूँ, इस पर से देख कर बता देता हूँ। ऑडियोनिक हेडफोन स्ट्रियो अल्ट्रा बेस AS715। अच्छा, तो ये आप लोग देख सकते हैं। अब मैं आपको इसको ओपन कर देता हूँ। इस पर बहुत अच्छी पैकिंग हुई है कि आपका जो है हेडफोन दबे ना बिल्कुल भी। तो अब इसको मैं, आप लोगों को पता ही होगा, मेरे पास कोई अनबॉक्सिंग नाइफ नहीं है, तो मैं अपने हाथों को ही बना दूँगा अनबॉक्सिंग नाइफ किसी तरीके से, और मैं खोलूँगा इसको। अच्छा दोस्तों, मैंने इसका पूरी थैली वैली जो है हटा दी है, सब कुछ मतलब सेट हो गया। अभी आपका डिब्बा आप देख सकते हैं आगे से, बहुत ही अच्छा डिब्बा। और इसके ऊपर लिखा हुआ है ऑडियोनिक इको स्ट्रियो अल्ट्रा बेस AS715 हेडफोन, और इसके अंदर माइक भी है, ये अच्छी बात है। अब इसको मैं डिब्बा ओपन कर लेता हूँ। कहाँ से ओपन होगा, बड़ा अजीब डिब्बा है, मुझे समझ ही नहीं आ रहा कहाँ से होगा। चले, मैं इसको कहीं से भी ओपन कर लेता हूँ। कहीं से नहीं, चले। ये आप इसके पीछे पहले देख ले, मैं आपको दिखाना भूल गया। ये पीछे से ऐसा दिखता है। अच्छा, तो अब इसको आप यहाँ से नीचे से ओपन कर लें। बड़े ही ऐसा अच्छा बनाया इन्होंने पैकिंग। ये आप लोग देख सकते हैं, ये आ गया आपका हेडफोन। ये यहाँ पर इन्होंने ये भी दिया हुआ था जो भी है, और इसकी पैकिंग तो बहुत ही आला है। ये देखें, जैसे ये भी आप लोग देख सकते हैं। अच्छा, यहाँ पर इसकी पैकिंग देख सकते हैं, बहुत ही प्यारी पैकिंग कर दी इन्होंने। मतलब यहाँ पे वही सब लिखा हुआ है पूरा हेडफोन के बारे में। तो मैं इसको भी ओपन कर देता हूँ, कैंची से काट लेता हूँ। बल्कि कैंची से काटने की ज़रूरत नहीं है, इन्होंने ऐसा दिया हुआ है कि खोलने, मेरे ख्याल से हाँ, इन्होंने ऐसा दिया हुआ था। बहुत अच्छा पैक है ये देखें। यहाँ पर आ गया आपका ये ट्राइपॉड, ये आपका हेडफोन आ गया।
अभी मैं आपको उसको पूरा ओपन करके दिखाया था सब चीज़ें कैसा है, क्या इसके बारे में, इसकी स्पेसिफिकेशंस, और मैं लास्ट में आपको इसकी आवाज़ भी सुना दूँगा कि इससे कैसा मतलब कैसी आवाज़ आ रही है मेरी, आप लोग खुद सुनेंगे। ये देखें सब। अब यहाँ पर एक आपको 2 तार मिल जाएंगे, एक है माइक के लिए और एक है हेडफोन के लिए। तार इसका बहुत बड़ा है और उसके अलावा आप ये देख सकते हैं यहाँ पे ये कैसे आगे होगा मुझे अंदाज़ा नहीं है, मैं भी करता हूँ मगर हाँ ये देखें कि यहाँ पर आपका आगे भी हो गया, ये इसका माइक है, ये आगे हो गया ऐसे करके, क्या मतलब अपने कान पे लगाएं। अच्छा उसमें एक और अच्छी बात है कि आप ये चौड़ा हो सकता है, बड़ा सर हो जिनका या बड़े हों, जैसे बच्चे भी यूज़ कर सकते हैं, बड़े भी। बड़ा हो गया ये, और ये हो गया ऐसे करके छोटा। और ये बहुत अच्छा है, आप लोग खुद इसकी YouTube पे अनबॉक्सिंग देखे हैं, बहुत अच्छा ट्राइपॉड निकल रहा है मुझे। हेडफोन है ये, इसको कान पे लगाएं आप आराम से, और ये आपका माइक भी बन जाएगा। इसको खोल सकते हैं आप, ये देख सकते हैं आप, और फिर आप कान में लगा के इसमें ये मुझे सबसे हेडफोन में सबसे पसंद बात है जिनमें ये माइक लगे होते हैं कि माइक लगा है आपका। अब आप मतलब आपको कोई और मोहताजी नहीं है कि अलग से माइक पकड़ें, अलग से कुछ और हरकत करें, मतलब करें। आप आराम से अपना हाथ फ्री रखें और ये ऐसे करें, आप इसको अपने कान में लगाएं और फिर आप इसको ये तारों को जो लगाएं अपने किसी माइक वाइक में, और फिर आप आराम से चलाएं। मैं आपको इसके वैसे दिखाया था, उसके पैकेट और थैली वैली दिखाया था। अच्छा तो ये आप लोग इसकी ये थैली तो बहुत ही प्यारी उन्होंने ऐसी दी, अगर बंदा केयर से यूज़ करे तो ख़राब नहीं होगी, क्योंकि ऐसी थैली है ये, यहाँ से बंद खुलने वाली। अब डिब्बे की बात कर ली जाए, आपको उस पर सब कुछ इसके बारे में क्या लिखा है, कुछ ज़बान में इसकी स्पेसिफिकेशन दिखा देता हूँ। अब मुझे अच्छा अब यहाँ पे स्पेसिफिकेशन इंग्लिश में लिखी है और ज़बानों में भी लिखे हैं, मुझे तो बिल्कुल नहीं समझ आ रहा। अच्छा तो भाई सबसे पहले आपको बता दूँ स्पेसिफिकेशन में ड्राइव यूनिट है इसका 40 mm, इम्पेडेंस है इसका 32, PR रिस्पॉन्स है इसका 20 हर्ट्स और 20 kHz हर्ट्स। अच्छा केबल लेंथ है 2 मीटर, रेटेड पावर है 25 MW, मैक्स इनपुट पावर है 50 MW, प्लग टाइप है 3.5 mm। और यहाँ पर ये डैनी टेक्नोलॉजी, डैनी वालों का मेड इन चाइना है, ऑडियोनिक की वेबसाइट है। और उसके अलावा यहाँ पर आप नीचे देखेंगे इसके ये आप लोग नीचे पढ़ सकते हो तो पढ़ लें, डैनी टेक्नोलॉजीज़। और मैं आपको पूरा पढ़ के बता देता हूँ, ऑडियोनिक द साउंड मास्टर, और ये कुछ निशान है, डैनी टेक्नोलॉजीज ऑलराइट, ये सब गाने ये सब लिखा है। और ये बॉक्स के अंदर आपको कुछ ऐसा ये देख सकते हैं, ये भी मिल रहा है कि आप इसको लटका लें, ये लटकाने के लिए दिया हुआ है इन्होंने, बहुत अच्छा है ट्राइपॉड, बहुत अच्छा ही हेडफोन है ये। आप लोग एक बार इसको और देख लें। और इसकी आप सब छोड़े, मुझे इसमें एक चीज़ अच्छी लगी, जो सबसे ज़्यादा मुझे अच्छी लगी, सबसे पहली चीज़ मुझे ये अच्छी लगी कि इसकी केबल 2 मीटर है, आप आराम से दूर बैठ कर इसका लंबा तार अपने गाने वाने जो भी सुनना चाहें सुने। और उसके अलावा इसमें मुझे मतलब ये अच्छा लगा, बहुत अच्छा बना हुआ ये। और ये मेरे ख्याल से भी सबसे सस्ता ना, आपको 1000 रुपये का वैसे मिलता है जगह, लेकिन ये सस्ता हुआ है। और ये दराज यूटोपिया पे सस्ता मिल रहा है, वैसे महंगा है 1000 रुपये का, लेकिन ये आपको 600 का और 700 का मिलेगा। तो इसमें मुझे ये अच्छा लगा कि सबसे कम प्राइस में ही सबसे अच्छा हेडफोन है, इसको भी आप ज़रूर बाय करें, मैं आपको रिकमेंड करता हूँ। दोस्तों अगर आपको आज की अनबॉक्सिंग पसंद आई हो तो इस अनबॉक्सिंग को लाइक कमेंट शेयर करें, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, और साथ में बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। मैं आपके लिए और टेक्निकल वीडियोज़ और अनबॉक्सिंग लाता रहूँगा। तब तक के लिए खुदा हाफिज़।